We are the Gujarat Technological University. Since its inception over a decade ago, GTU has been empowering young and curating minds to realize their true potential. Over 4 lakh inspired students are enrolled with one of the premier academic universities in India. With more than 450 affiliated colleges in its fold operating across 5 zones of the state, GTU, the International Innovative University, your place to move forward. Hello student, myself Professor Madhuri Parekh, Computer Engineering Department from AIT College. Today I will explain the topic Pipelining Technique of chapter number 6 according to GTU syllabus. So now let's see what is the meaning of Pipelining Technique. Here to improve the performance of a CPU, we have two options. First option is improve the hardware by introducing faster circuits. And second option is arrange the hardware such that more than one operation can be performed at the same time. Since there is a limit on the speed of hardware and the cost of faster circuits is quite high. So here we adopt the second option, and that is known as a pipelining process. So according to them, pipelining process is a process of arrangement of hardware elements of the CPU such that its overall performance is increased. Simultaneously, execution of more than one instruction takes place in pipeline processor. Let's see a real-time example that work on the concept of pipeline operation. Consider a water bottle packaging plant. Let there be a 3 stages that a bottle should pass through: inserting the bottle, that is denoted by I, filling water in the bottle, that is denoted by F, and sealing the bottle, that is denoted by S. Let us consider this stages is stage 1, stage 2, and stage 3 respectively. Let each stage take 1 minute to complete its operation. Now, in a non-pipeline operation, a bottle is first inserted in the plant. After 1 minute, it moves to stage 2, where water is filled, and then it passed through the stage number 3. Now in stage 1, nothing is happening. Similar, when the bottle moves to stage 3, both stage 1 and stage 2 are ideal. But in a pipeline operation, when the bottle is in stage 2, another bottle can be loaded at stage 1. Similarly, when the bottle is in stage 3, there can be a 1 bottle each in a stage 1 and stage 2. So after each minute, we get a new bottle at the end of stage 3. Hence, the average time taken to manufacture 1 bottle is. यहाँ पर आपको explain किया है कि अगर आपके पास 3 stage है, तो वो 3 stage को अगर आप non pipeline का use करते हो, तो वहाँ पर उसका average time कितना मिलेगा, और अगर आप pipeline का use करोगे, तो उसका average time कौन सा मिलेगा? ये आपको यहाँ पर explain किया है. यहाँ पर example में आपको explain किया है without pipelining. That means कि first stage में पहले bottle insert होगी, फिर उसका filling होगा और फिर उसका sealing होगा. वो process खत्म हो जाने के बाद दूसरी bottle रहेगी. उसमें पहले बोतल को इंसर्ट करना पड़ता है, बोतल में वाटर फिल करना पड़ता है और उस बोतल को सील करना पड़ता है. आफ्टर दैट बोतल टेक अ सेकंड सॉरी थर्ड बोतल व्हिच इज इंसर्ट, देन आफ्टर फिल एंड देन आफ्टर सीलिंग. तो 3 बोतल को अपना टास्क कंप्लीट करने के लिए 9 क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहती है. तो उसका एवरेज टाइम हमको मिलेगा 9/3 equal to 3 minutes in a without pipeline. अगर वही सिनेरियो हम पाइपलाइनिंग से देखेंगे, तो यहाँ पर क्या होगा? पहले स्टेज में पहली बोतल इंसर्ट की जाएगी, फिर दूसरी बोतल में जैसे ही वाटर फिल होता है, उसी टाइम पर नेक्स्ट बोतल है वो इंसर्ट की जाएगी साइमल्टेनियसली, और उस पर वाटर है वो फिल होगा. तो उसी टाइम पर यहाँ पर जो थर्ड बोतल है वो इंसर्ट की जाएगी,
तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि अगर ये प्रोसेस है वो विद पाइपलाइन से होती है तो उसको एग्जीक्यूट करने के लिए, पूरा टास्क एग्जीक्यूट करने के लिए सिर्फ 5 क्लॉक साइकिल की ही रिक्वायरमेंट रहती है, तो उसका एवरेज टाइम मिलेगा आपको 5/3 = 1.67 मिनट। तो यहाँ पर हमको समझ में आता है कि अगर कोई भी टास्क है वो नॉन पाइपलाइन की जगह पर अगर हम पाइपलाइन ऑपरेशन करते हैं तो सिस्टम की जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज होती है। दैट इज द एडवांटेज ऑफ व्हाट, दैट इज द एडवांटेज ऑफ पाइपलाइनिंग टेक्निक। सो नाउ वी कैन कंसीडर डिजाइन ऑफ अ बेसिक पाइपलाइन। पाइपलाइन को कैसे डिजाइन करते हैं, तो कोई भी पाइपलाइन प्रोसेसर है उसमें टू एंड्स होते हैं, द इनपुट एंड एंड आउटपुट एंड। ये जो दो एंड है उन दो एंड के बीच में नंबर ऑफ स्टेजेस होते हैं और वन स्टेज का आउटपुट है वो नेक्स्ट स्टेज में से इनपुट वर्क करता है जिसे हम पाइपलाइन कहते हैं। तो जब भी यहाँ पर नंबर ऑफ स्टेजेस होते हैं तो नंबर ऑफ स्टेजेस को डिफरेंशिएट करने के लिए यहाँ पर हम रजिस्टर्स का यूज करेंगे और उस रजिस्टर को हम बोलेंगे लैच और बफर। All the stage in the pipeline along with interface register are controlled by common clock. जितने भी registers हमने यहाँ पर रखे हैं stage के बीच में, उन सब का जो clock है वो common clock cycle रहेगा। तो जब भी इस pipeline processor में कोई भी instruction execute करते हैं तो उसको visualize करने के लिए एक diagram होता है, उस diagram को हम बोलेंगे space time diagram। तो यहाँ पर हमने एक एग्जांपल लिया है, कंसीडर अ प्रोसेसर हैविंग 4 स्टेजेस। 4 स्टेज है और हर एक स्टेज में 2 इंस्ट्रक्शन है वो एग्जीक्यूट होने वाली है, तो उसका स्पेस टाइम डायग्राम कैसे आएगा, दैट वी सी। अगर वो एग्जांपल नॉन ओवरलैप्ड एग्जीक्यूशन है तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि स्टेज नंबर 1 I1 को एग्जीक्यूट करेगा, उसका खत्म होने के बाद स्टेज 2 I1 को एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद S3 एंड S4। हर एक स्टेज I1 इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है, उसके बाद ही फिर से स्टेज 1 है वो I2 को एग्जीक्यूट करेगा। सिमिलर वे S2, S3 एंड S4। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर 4 स्टेजेस है और हर एक स्टेज में 2 टास्क है I1 और I2, वो एग्जीक्यूट करने के लिए यहाँ पर टोटल क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट कितनी रहेगी, 8 क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहेगी। 4 स्टेजेस एंड ईच स्टेज हैव अ 2 टास्क, सो 4 × 2 = 8 क्लॉक साइकिल। अब वही एग्जांपल हम ओवरलैप्ड एग्जीक्यूशन में देखेंगे, तो यहाँ पर स्टेज 1 है वो I1 इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करता है और तुरंत ही I2 को एग्जीक्यूट करता है। जब भी I2 को एग्जीक्यूट करता है तो उसके बाद का जो नेक्स्ट स्टेज है, दैट मींस S2 स्टेज, तो साइमल्टेनियसली वो क्या करेगा, I1 को पैरेलली एग्जीक्यूट करेगा। तो S1 में I2 इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रही है, साइमल्टेनियसली स्टेज 2 में I1 इंस्ट्रक्शन है वो एग्जीक्यूट हो रही है। सिमिलर वे S3 एंड S4, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसी एग्जांपल को हम ओवरलैप्ड एग्जीक्यूशन में देखते हैं तो उसको कितनी रिक्वायरमेंट रहती है क्लॉक साइकिल की, 5 क्लॉक साइकिल की ही रिक्वायरमेंट रहती है। तो इससे हमें पता चलता है कि नॉन ओवरलैप्ड एग्जीक्यूशन से कंपेयर अगर हम ओवरलैप्ड एग्जीक्यूशन को करेंगे तो ओवरलैप्ड एग्जीक्यूशन का क्लॉक साइकिल है वो कम आता है। दैट्स व्हाई That is the advantage of pipelining technique. It increases the execution of CPU. Now let's take one example. Suppose inside the CPU there is one operation stream is given to you, that is AI × BI + CI. यहाँ पर मैंने एक example दिया है AI × BI + CI. ये जो ऑपरेशन है उस ऑपरेशन को हम नंबर ऑफ सेगमेंट या नंबर ऑफ स्टेजेस में डिवाइड करेंगे। तो जो फर्स्ट स्टेज है उसमें AI की वैल्यू R1 में स्टोर होती है साइमल्टेनियसली, दैट मींस कि पैरेलली
बीआई की वैल्यू आर टू में ट्रांसफर हो रही है। सेकंड स्टेज में हम जाएंगे तो सेकंड स्टेज में दो ऑपरेशन साइमल्टेनियसली परफॉर्म हो रहे हैं। फर्स्ट ऑपरेशन इज आर वन इंटू आर टू जिसकी वैल्यू आर थ्री में स्टोर हो रही है और सीआई की वैल्यू कहाँ पर स्टोर हो रही है, आर फोर में वो वैल्यू स्टोर हो रही है। उसके बाद आर थ्री प्लस आर फोर का एडिशन होता है और वो आर फाइव के रजिस्टर में स्टोर हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हरेक सेगमेंट में एक या एक से ज्यादा रजिस्टर का यूज होता है और कॉम्बिनेशनल सर्किट का हम यूज करते हैं। तो उसको हम फिगर में देखते हैं, डायग्राम में देखते हैं कि वो कैसे करता है अपना पाइपलाइन एग्जीक्यूशन। तो यहाँ पर AI की वैल्यू R1 में स्टोर होती है, BI की वैल्यू R2 में स्टोर होती है और उन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होता है विद यूज ऑफ मल्टीप्लिकेशन कॉम्बिनेशनल सर्किट। और उसका आंसर कहाँ स्टोर होता है, R3 में स्टोर हो जाएगा। साइमल्टेनियसली CI की वैल्यू कहाँ स्टोर हो रही है, R4 में स्टोर हो रही है। अब यहाँ पर क्या होता है, R3 और R4 दोनों का एडिशन होगा और उसका रिजल्ट R5 में स्टोर हो जाएगा। तो आप इस डायग्राम में देख सकते हो कि व्हाट इज द पाइपलाइन प्रोसेस। यहाँ पर पाइपलाइन प्रोसेस का मतलब है द आउटपुट ऑफ वन प्रोसेस इज यूज एज ए इनपुट इन टू द नेक्स्ट प्रोसेस। तो आप देख सकते हो कि आर थ्री इज द आउटपुट ऑफ वॉट, इट इज आउटपुट ऑफ आर वन इन टू आर टू और उसका यूज हम एज ए इनपुट कहाँ कर रहे हैं, एडिशन में कर रहे हैं। दैट मीन्स आर फाइव इक्वल टू आर थ्री प्लस आर फोर, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ पाइपलाइनिंग टेक्निक। अब हम जो देखने वाले हैं यहाँ पर वो है जनरल स्ट्रक्चर ऑफ फोर सेगमेंट पाइपलाइन। एनी ऑपरेशन दैट कैन बी डीकंपोज्ड इन अ सीक्वेंस ऑफ सब ऑपरेशंस ऑफ अबाउट द सेम कॉम्प्लेक्सिटी कैन बी इम्प्लीमेंटेड बाय पाइपलाइन प्रोसेसर। जैसे हमने एग्जांपल में देखा कि कोई भी ऑपरेशन है उसको नंबर ऑफ पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है और फिर उसकी कॉम्प्लेक्सिटी है वो पाइपलाइन प्रोसेसर में इम्प्लीमेंट की जाती है। तो यहाँ पर हमने एग्जांपल लिया है फोर डिफरेंट टाइप ऑफ सेगमेंट व्हिच इज आइसोलेटेड विद ईच अदर यूजिंग ऑफ फोर रजिस्टर। आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हो कि देयर इज एस वन दैट मीन सेगमेंट वन एंड हियर इट इज सेगमेंट टू। सेगमेंट वन और सेगमेंट टू के बीच में यहाँ पर हमने लिया है रजिस्टर। सेम वे वी कैन यूज द आर टू रजिस्टर बिटवीन एस टू एंड एस थ्री, आर थ्री रजिस्टर बिटवीन एस थ्री एंड एस फोर एंड आर फोर रजिस्टर बिटवीन एस फोर एंड सपोज देयर इज अनदर स्टेज दैट इज एस फाइव। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि कोई भी सेगमेंट है उस सेगमेंट को डिफरेंशिएट करने के लिए और आइसोलेट करने के लिए हम रजिस्टर्स का यूज कर रहे हैं। तो इस रजिस्टर को हम बोल सकते हैं बफर और उसी को हम बोल सकते हैं लैच, एल ए टी सी एच लैच यहाँ पर हम बोल सकते हैं। तो हम एग्जांपल ले रहे हैं जनरल स्ट्रक्चर ऑफ फोर सेगमेंट पाइपलाइन का। So that is the general block diagram of four segment pipeline which is process in a sequence. Instead of operating with the input data in a sequence as in pipeline, the parallel circuit accept four input data item simultaneously and perform four tasks at the same time. तो हमने जो पहले यहाँ पर डायग्राम देखी वो क्या है, सीक्वेंस में अपना पूरा टास्क है वो परफॉर्म कर रहा है। अब जो पैरेलल पाइपलाइन है उसमें क्या होता है कि हर एक इनपुट है वो साइमल्टेनियसली प्रोवाइड करते हैं और उस पर हम वर्क करेंगे। तो हमें जो ऑपरेशन का एग्जीक्यूशन टाइम है वो एग्जीक्यूशन टाइम यहाँ पर कम हो जाएगा। दैट इज द एडवांटेज ऑफ पाइपलाइन पैरेलल पाइपलाइन सर्किट्स। तो यहाँ पर हमने एक एग्जांपल लिया है, उसमें देखा है कि फोर सेगमेंट, ईच सेगमेंट विथ सिक्स टास्क फ्रॉम टी वन टू टी सिक्स। अ टास्क इज द टोटल ऑपरेशन परफॉर्म गोइंग थ्रू ऑल सेगमेंट ऑफ पाइपलाइन। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इस डायग्राम में, this diagram is known as a space time diagram। यहाँ पर
जो हॉरिजॉन्टली मूव हो रहा है उसको हम क्लॉक साइकिल बोलेंगे, और जो वर्टिकल मूव हो रहा है फ्रॉम टॉप टू बॉटम उसको हम बोलेंगे सेगमेंट। तो आपको ये डायग्राम ड्रॉ करनी है, तो इस डायग्राम में हमें कैसे पता चलेगा कि कितने क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट है? तो उसके लिए यहाँ पर एक इक्वेशन है, वो हम इक्वेशन देख रहे हैं। तो टोटल क्लॉक साइकिल इक्वल टू के प्लस एन माइनस वन इंटू टीपी। द के इज व्हाट? के इज द सेगमेंट पाइपलाइन विद अ क्लॉक साइकिल टाइम एज टीपी। और एन क्या है? यहाँ पर एन दैट मीन्स टास्क। योर सिक्स टास्क परफॉर्म बाय ईच सेगमेंट, सो द के इक्वल टू सिक्स। Your assume that each task can perform work within a one clock cycle, so TP equal to one. Now the first instruction is going to take k cycle to come out of the pipeline, but the other n minus one instruction will take only one clock cycle each. इसका मतलब है कि पहला जो segment है उसको अपने छह टास्क करने के लिए कितनी क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहती है? सिक्स क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहेगी। पर उसको आप सेगमेंट टू के साथ कंपेयर करोगे तो यहाँ पर वो अपना टास्क कहाँ कंप्लीट करता है? ऑन सेवेंथ क्लॉक साइकिल। सेगमेंट थ्री है, वो अपना टास्क कहाँ कंप्लीट करेगा? एट नंबर की क्लॉक साइकिल पर। और सेगमेंट फोर है, वो अपना टास्क कहाँ कंप्लीट करेगा? नाइन्थ क्लॉक साइकिल पर कंप्लीट करता है। तो यहाँ पर अगर आपको फाइंड आउट करना है कि कितनी क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो यहाँ पर आपको k की वैल्यू है सिक्स, n दैट मीन्स फोर माइनस वन इंटू वन, दैट मीन्स द टोटल क्लॉक साइकिल रिक्वायर्ड दैट इज अ नाइन क्लॉक साइकिल। तो आपको सपोज स्पेस टाइम डायग्राम ड्रॉ करनी है, तो आपको पहले इक्वेशन से ये फाइंड करना है कि कितने क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट है। अकॉर्डिंग टू देम यू कैन पुट इट डाउन सेगमेंट वन, सेगमेंट टू, सेगमेंट थ्री एंड सेगमेंट फोर। तो नाउ आई कैन प्रोवाइड वन टास्क, ड्रॉ अ स्पेस टाइम डायग्राम ऑफ सिक्स सेगमेंट विद अ टास्क एट, and according to them find out how many clock cycle it required. Okay student, so now let's see the performance of pipeline processor. ab hum pipeline processor ka performance dekh rahe hain ki agar 4 segment and 6 task hai to usko pipeline mein kitni clock cycle ki requirement hai? 9 clock cycle ki requirement hai. अगर वही एग्जाम्पल हम नॉन पाइपलाइन प्रोसेसर में देखेंगे तो नॉन पाइपलाइन प्रोसेसर में उसका इक्वेशन रहेगा n into k into tp. n that means task, हमारे पास कितने टास्क है? 4. और हर एक सेगमेंट में कितना टास्क हो रहा है? 6. तो 4 into 6 into 1 equal to 24. तो आप देख सकते हो कि अगर नॉन पाइपलाइन प्रोसेसर है तो उसका एग्जीक्यूशन टाइम के लिए क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहेगी 24. अगर वही एग्जांपल हम पाइपलाइन प्रोसेसर में देखेंगे तो एग्जीक्यूशन टाइम के लिए क्लॉक साइकिल की रिक्वायरमेंट रहेगी 9. तो उससे हम स्पीड अप रेशियो फाइंड आउट कर सकते हैं. तो स्पीड अप रेशियो का इक्वेशन रहेगा एवरेज टाइम ऑफ नॉन पाइपलाइन अपॉन एवरेज टाइम ऑफ पाइपलाइन प्रोसेसर. तो यहाँ पर n into k into tp अपॉन k plus n minus 1 into tp. तो tp यहाँ पर कॉमन होता है, दैट वी कैन टेक इट आउट. तो यहाँ पर स्पीड अप रेशियो क्या रहेगा? s equal to n into k upon k plus n minus 1. यहाँ पर n और k की वैल्यू हम पुट करके फाइंड आउट कर सकते हैं. स्पीड अप रेशियो 24/9, दैट मींस स्पीड अप रेशियो इक्वल टू 2.66, दैट इज द परफॉर्मेंस ऑफ पाइपलाइन प्रोसेसर. और इसी इक्वेशन में सपोज n की वैल्यू ग्रेटर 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 ऑफ k, दैट मींस कि n की वैल्यू k से बहुत ज्यादा है, तो स्पीड अप रेशियो हमको मिलेगा n into k upon n, or s equal to आपको मिलेगा k, where k are the number of stages in a pipeline.
तो उससे हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, उससे हम फाइंड आउट कर सकते हैं एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का मतलब है गिवन स्पीड अपॉन मैक्सिमम स्पीड। गिवन स्पीड हमको मिली है एस और मैक्सिमम स्पीड मिलती है एस मैक्स। तो मैक्सिमम स्पीड दैट मींस इट इज इक्वल टू के। एफिशिएंसी हमको मिलेगी एस अपॉन के। उससे हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं थ्रूपुट। थ्रूपुट का मतलब है नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन डिवाइड बाय टोटल टाइम टू कंप्लीट द इंस्ट्रक्शन। तो थ्रूपुट हमको मिलता है एन अपॉन के प्लस एन माइनस वन इनटू पीपी। तो हमारा जो एग्जांपल है उस एग्जांपल से आप फाइंड आउट कर सकते हैं एफिशिएंसी और थ्रूपुट। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि व्हाट इज अ पाइपलाइन टेक्निक एंड हाउ वी कैन फाइंड आउट द स्पेस टाइम डायग्राम एंड हाउ वी कैन फाइंड आउट द एफिशिएंसी परफॉर्मेंस एंड थ्रूपुट ऑफ पाइपलाइन प्रोसेसर। ओके स्टूडेंट, आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड द टॉपिक। इफ यू हैव एनी क्वेरी, इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट, प्लीज गिव अस अ मैसेज ऑन व्हाट्सएप और ऑन माय ईमेल अकाउंट। ओके, थैंक यू।